पूरा देखना, मजा आएगा। एक लड़के ने एक बुजुर्ग से पूछा, बाबा बताइए, जब एक दिन इस दुनिया से जाना ही है तो फिर लोग पैसों के पीछे क्यों लगे रहते हैं? जब सारे जमीन जायदाद पैसे यहीं रह जाएगा तो लोग इसी को अपनी जिंदगी क्यों बनाते हैं? जब रिश्ते निभाने का समय आता है तो भाई भाई का। बुजुर्ग ने पूरी बात सुनी। फिर उसने माचिस की डब्बी से तीलियां निकाली और तीली को आधा तोड़कर ऊपर वाला भाग फेंक दिया और नीचे वाले भाग से दांत कुतरते हुए बोला, सब्सक्राइब करके जाना, जाते जाते लाइक और सब्सक्राइब करके जाना।